कभी मायूस मत होना, उम्मीदों के समंदर में तला तुम आते रहते हैं, सफीने डूबते भी हैं। सफर लेकिन नहीं रुकता, मुसाफिर टूट जाते हैं, मगर मल्ला नहीं थकता, सफर तय हो के रहता है। खुदा वाकिफ है नाज़िर भी, खुदा ज़ाहिर है बातिन भी, वही है हाल से वाकिफ, वही सीनों के अंदर भी। मुसीबत के अंधेरों में तुम्हें गिरने नहीं देता, कभी मायूस मत होना।